अच्छी भली मैंने एक चिड़िया पकड़ी थी, लेकिन मेरे घर वालों ने उसको मेरे मुंह से निकाल दिया। हालांकि मैंने उसको कोई खाना थोड़ी था। मैंने तो यही सोचा था कि उसकी देखभाल करूंगी और जब वो ठीक हो जाएगी तो उसको उड़ा दूंगी। लेकिन मेरे घर वालों को मुझ पर शक था कि मैं उसको खा जाऊंगी, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। हालांकि मैंने उसको खाना थोड़ी था। सबको पता ही है मैं तो एक मासूम सी बिल्ली हूँ। मैं तो बहुत ही शरीफ सी हूँ। मेरा किसी से कोई लेना देना नहीं है। मैं तो बस खुद आराम से अपने घर में रहती हूँ और चिकन खाती हूँ। मैं कोई शिकार नहीं करती, क्योंकि मेरा नहीं दिल करता किसी को मारने का।